Hi everyone, welcome back to my channel. Today's video, dun-dun-dun. Trust Me Keratin Smooth Conditioner. आप सभी ने कंडीशनर ज़रूर यूज़ की होगी। ये काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है, पॉपुलर है। तो ये टीवी पे ऐड भी आता है इसका और बहुत से लोग इसे यूज़ भी करते होंगे। तो आज इसी प्रोडक्ट के ऊपर फुल रिव्यू है। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, किसका वेट है? सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बगल में बेल आइकन होगा, इसे हिट कर देना, ओके, ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना। किसी तरह का आपको वीडियो चाहिए होगा तो कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगी। सो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो है, आप देख सकते हैं, ये नाम ट्रस्ट मी केराटिन स्मूथ विथ आर्गन ऑयल स्मूथिंग कंडीशनर। ये इस तरह का बॉटल है, ये प्लास्टिक की बॉटल है, ओके। और इसका प्राइस है 220 रुपीज़, ओके। और इसका नेट वेट है 190 रुपीज़। और ये प्रोडक्ट की पूरी इंग्रेडिएंट्स और डिटेल्स दी हुई है, कैसे इसे यूज़ करना है, क्या करना है, मैं आपको सेक्शन बाय सेक्शन बता देती हूँ, ओके। ये प्रोडक्ट, ये कंडीशनर है, ये शैम्पू के बाद यूज़ किया जाता है। आफ्टर शैम्पू यूज़ करने का तरीका है। और आप देख सकती हैं इसको ये प्रोडक्ट ऐसे बाहर निकलता है। बहुत अच्छा लगता है मुझे इसका, यह आवाज़ सुन सकते हैं। ये यहाँ लिखा है प्रेस, मैं उल्टा दिखा रही हूँ। यहाँ लिखा है प्रेस, जैसे प्रेस करने से प्रोडक्ट बाहर आ जाता है। मैं आपको हाथ पे प्रोडक्ट दिखा देती हूँ। ऐसे तो ये बाहर आ जाता है, वीडियो पे बाहर नहीं आ रहा। ये ठीक है, ज़्यादा रनी भी नहीं है, आप देख सकते हैं। इतना आप हेयर पे लीजिए, इतना ठीक है। ये ज़्यादा रनी नहीं है, देखिए ये अप डाउन नहीं हो रहा है, ये काफ़ी अच्छा। स्मेल की बात करूँ, ऑसम फ्रेग्रेंस इसका, ऑसम। मुझे ये काफ़ी पसंद है और माइल्ड है, ज़्यादा हार्श नहीं है। जो आप यूज़ करें तो आपका सर दर्द होने लगे, ऐसा नहीं है इसमें। तो आप देख सकते हैं, ये ज़्यादा स्टिकी भी नहीं है, बहुत अच्छा है। ये सॉफ्ट, बटरी सॉफ्ट जैसे कहते हैं ना, वैसे। सो आप देख लिया ये प्रोडक्ट का, इसका अंदर में कैसा है प्रोडक्ट। और फ्रेग्रेंस तो ऑसम है। जिन लोगों ने यूज़ किया होगा उन्हें तो खुद ही पता होगा कि ये प्रोडक्ट किस टाइप का है और ये क्या क्या करता है। मैं खुद पर्सनली से यूज़ करती हूँ तो मैं उसे खुद बता रही हूँ आपको। मैं इसे यूज़ करते हुए काफ़ी टाइम हो गया। ये मेरा थर्ड बॉटल है, ठीक, थर्ड बॉटल है। और ये मैं लेंथ से, आपको कभी भी कंडीशनर स्कैल्प में नहीं यूज़ करना है, स्कैल्प में शैम्पू यूज़ कीजिए। और आप कंडीशनर को यहाँ लेंथ से, ये लेंथ होता है आपका, ये हेयर का लेंथ है और यहाँ एंड्स तक। इफ़ डोंट माइंड, मेरा हेयर काफ़ी लॉन्ग था जो मैं उसे मैनेज नहीं कर पाती थी, इतना टाइम नहीं होता है जो अपने हेयर पे इतना ध्यान दे पाऊँ। तो मैं, और मेरे रिसेंटली मेरे घर पे किसी की शादी है फैमिली में, इसलिए मैंने अपने हेयर को थोड़ा काट लिया, हेयर कटवा दिया, जो बहुत शॉर्ट हो गई है। सो इफ़ यू डोंट माइंड, मैं इस कंडीशनर को अपने पाम में लेती हूँ। कंडीशनर यूज़ करने का यही तरीका है, पाम में लीजिए और ऐसे रब कीजिए और एंड से लेकर आप पूरे, एंड से लेकर पूरे ऐसे ऐसे करके थोड़ा मसाज करके 2 से 3 मिनट्स इनफ। उससे ज़्यादा अपने हेयर पे कंडीशनर मत छोड़िए, उसे वॉश कर लीजिए अच्छी तरह से। आप कंडीशनर को बाल से निकालिए, वरना इससे हेयर और ज़्यादा हेयर फॉल के चांसेस बढ़ जाती है। अगर जिन लोगों को हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो अलग से एक और कंडीशनर ट्रस्ट मी का आता है, हेयर फॉल कंडीशनर, तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं। जिनके हेयर डैमेज है और बहुत ज़्यादा रफ ड्राई रहती है, फ्रीजी रहती है। ऑब्वियसली मेरे हेयर तो खुद ही ऐसे है, बहुत ज़्यादा। मैंने आफ्टर शैम्पू में अगर मैं कंडीशनर ना यूज़ करूँ ना
फिर मेरे हेयर मतलब तुझे यहाँ सूखने लगते इतना ज़्यादा, मतलब मेरे हेयर में क्या बताऊँ, इतना मेहनत करती हूँ फिर भी मेरा हेयर इतना ड्राई डैमेज रहता है। उसके बाद मैं आफ्टर शैम्पू मैं वादी का शैम्पू यूज़ करती हूँ, उसके ऊपर रिव्यू तो मैंने पहले ही कर दिया है। ये कंडीशनर यूज़ करती हूँ, तो क्या बताऊँ, आई लव दिस कंडीशनर, आई लव दिस, इतना अच्छा लगता है ना मुझे इसे यूज़ करती, इतना सॉफ्ट रहता है ना कि लगता है कि मैंने कंडीशनर यूज़ किया, लगता है स्मूथिंग अपने हेयर पे करवा के आई, इतना सॉफ्ट हो जाता है। मैं पर्सनली खुद यूज़ करती हूँ, जो प्रोडक्ट मुझे अच्छे लगते हैं मैं उन पर रिव्यू करती हूँ, जो मैं खुद यूज़ करते आ रही हूँ। ऐसा नहीं कि जो मार्केट पे मिला वो प्रोडक्ट उठाया और रिव्यू कर दिया, जिसके बारे में खुद को नॉलेज ना हो तो दूसरों को क्या बताएंगे। अगर मुझे अच्छा लगा या ख़राब लगा तो मैं वो आपको बताऊँगी, तभी आप परचेज़ कर सकेंगे। सो मुझे ये प्रोडक्ट अच्छा लगा, जिनकी ड्राई फ्रीज़ी रफ़ हेयर है, बहुत सारे आप शैम्पू कंडीशनर यूज़ कर रहे हैं बट आपको अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिल रहा, तो आप एक बार प्लीज़ डेफिनेटली इसे यूज़ कर देखिए। इसका छोटा वाला ट्यूब बॉटल आता है, सॉरी ट्यूब नहीं बॉटल आता है, आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे वो बहुत अच्छा लगता है पर्सनली, क्या यही वाला अच्छा लगता है। वो छोटा बोतल आता है, छोटा बॉटल में उसे यूज़ पहले अगर आपको यूज़ करके देखना है कि ये कंडीशनर किस तरह काम करता है आपके हेयर पे, तो आप छोटा सा बॉटल 60 रुपीज़ में आता है, उसे भी मंगा कर अपने हेयर पर यूज़ करके देख लीजिए। उसके बाद ये बड़ा वाला परचेस आप कीजिए, ओके। और अगर आपको इस प्रोडक्ट को ख़रीदना है तो इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और अगर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में किसी भी तरह का कोई जानकारी हासिल करना है, कुछ अदर आपके क्वेश्चंस हो इस प्रोडक्ट्स को रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना, ओके। मैं हर किसी का कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो इस प्रोडक्ट के ऊपर तो प्लीज़ मुझे एक लाइक कर देना यार, लाइक करना तो बनता है, इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो एक लाइक कर देना। अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, किसका वेट है। आपसे अच्छे वीडियो मिस हो जाएंगी तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन उसे हिट कर देना। और उसके बाद कमेंट सेक्शन में बताना कि वीडियो कैसी लगी है। एक कमेंट तो आप कर ही सकते ना कि वीडियो अच्छी लगी या बुरी लगी, ओके। उसके बाद आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और स्क्रीन के नीचे आपको मेरा आईडी मिलता होगा, ठीक है। उस आईडी पर आप जाके मेरे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। अगर किसी तरह का आपको कोई प्रोडक्ट को रिव्यू चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी कह सकते हैं। मैं छोटे प्रोडक्ट का रिव्यू इंस्टाग्राम पे स्टोरी पे ही करती हूँ, क्या छोटे प्रोडक्ट का रिव्यू मैं यहाँ पर करूँ, सो इसलिए अगर आज की वीडियो अच्छा